DPS चैनल। जसवंत नगर के ग्राम जनकपुर में बोरिंग की जमीन धसकने से एक किसान का कमरा हुआ धराशायी, पंप सेट समा गया गड्ढे में। जसवंत नगर के ग्राम जनकपुर में एक किसान रामविलास पुत्र अमीर सिंह के खेत की जमीन पर बने एक कमरे में स्थित बोरिंग की जमीन धसकने से पंप सेट अंदर समा गया और किसान बाल बाल बच गया। किसान रामविलास ने बताया कि उनके खेत पर स्थित खेत में बने कमरे में बोरिंग के पास अचानक जमीन धसकने लगी तो वे दौड़कर बाहर कमरे के बाहर आ गए और वहीं किसी कारण गिरकर चोटिल हो गए। कुछ ही मिनटों में कमरे की दीवारों से गिरने की तेज आवाजें आईं और पूरा कमरा अचानक धराशायी हो गया। बोरिंग का पंप सेट व सभी सामान अचानक धसकी जमीन के गड्ढे में समा गया। किसान ने इसकी जानकारी संबंधित इलाकाई लेखपाल को दी, लेकिन लेखपाल ने मौके पर जाना मुनासिब नहीं समझा। पीड़ित किसान एक गरीब व्यक्ति है और उसने स्थानीय प्रशासन से हुए नुकसान का मुआयना करने व मदद की गुहार लगाई है। रामविलास यादव। इसमें कौन रहता था? मेरे पप्पा। तो ये घटना कैसे घटी है? ये आपकी गिर गई है सारी? और मेरे पापा यहाँ रहते थे तो हुआ क्या कि वो यहाँ से थोड़ा वो पामड़ा लेके बाहर निकले तो इसमें आवाज़ हुई तो पास में आए तो दीवार एकदम नीचे गिरी और वो निकल के बाहर चले, तब तक वो भी पड़ गए नीचे, तो वो नाहोश हो गए। उसके बाद ये आवाज़ हुई तो लोगों ने देखा भी है, यहाँ गिर गई। हाँ, ये पूरी चली गई जमीन में, समर अमर सब साफ है। तो आपने यहाँ पे स्थानीय प्रशासन से किसी को बुलाया? मैंने लेखपाल को फोन किया जी। तो जसवंत वाला मौजे का बोलता है कि ये तो उनके अंडर में पड़ता है। अच्छा। हाँ, तो मोहब्बतपुर वाले लेखपाल को फोन किया तो वो बोलता है उनके अंडर में पड़ता है। कोई नहीं आया? कोई नहीं आया इंक्वायरी के लिए हमारी। तो आप क्या चाहते हैं? हम ये चाहते हैं मेरी इंक्वायरी हो, थोड़ा मुआवजा मिले हमको।